एडिट करके तूने इमेज मेरा मीम बना दिया, मेहनत करके तेरे भाई ने पूरा ड्रीम बना दिया। अब पिक्चर या सड़कों पे सीन बना दिया, खुद का टाइम लाया मैंने सबसे बड़ा गाना दिया। शिक्षक से पहले थक्स देखा, टिफिन बॉक्स से पहले मैंने ड्रग्स देखा। 29 साल का मैं पर लगता मैंने सब देखा, रिश्तों में प्यार से ज्यादा शक देखा। पावर का इस्तेमाल किया धोनी ने, लेंथ को सही तरीके से पिक किया, थोड़ी किसी गहराई का इस्तेमाल किया, लेकिन स्विंग देखने को मिला। बॉटम हैंड, दर्शक खुश, सब खुश। MS धोनी के बैट से जब भी शॉट आता है